जो अपन को चाहिए। तो आप कमेंट में जरूर बताना कि आपका क्या निकला। मेरा तो पांडा निकला है, आपका क्या निकला लाइक करके कमेंट में बताइए। बाय एंड सब्सक्राइब। और अगर आपसे मैजिक नहीं होता है तो मैं पहले बता दूं, लाइक एंड सब्सक्राइब करके एमएक्स के ऑप्शन पे साउंड पे दबा के रखिए। फिर मैजिक होगा नहीं होगा तो दूसरी बार ट्राई करना होगा।